व्हाट्सअप गाइस, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस आज हम अमेज़न से एक MI BI Roundtools का स्पीकर ऑर्डर किया था, जिसका डिलीवरी आज सुबह हो चुका था, लेकिन आज मैं शाम को वीडियो बना रहा हूँ। तो मैंने भी अभी तक नहीं देखा ये कैसा है, कैसा दिखने में है। तो फिर एक साथ देखेंगे, यही तो मजा है हमारे फैमिली के साथ देखने का। ठीक है, तो फिर चलिए हम इनको देखते हैं, ज़्यादा टाइम को ना देते हुए। तो फिर चलिए हम शुरू करते हैं। तो फिर गैस अभी इससे काम चलना पड़ेगा। निकाल गया। तो गैस ऊपर से कुछ ऐसा है हमारा स्पीकर। अब देख सकते हैं इनको, MI BI का यहाँ पे लिखा हुआ भी है, आप देख सकते हैं। और पास में कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये मेड इन इंडिया लिखा हुआ है। और गैस यहाँ पे सॉलिड बेस विथ पावरफुल डिवाइस यहाँ पे लिखा हुआ है। और प्रीमियम बिल्ड और पेयर टू रूम स्पीकर, मतलब पेयर टू रूम स्पीकर, मतलब यहाँ पे जो पिक्चर दिया हुआ है इससे मैंने समझ गया हूँ कि दोनों स्पीकर हम एक साथ काट करके बजा सकते हैं। ठीक है, लेकिन यही स्पीकर होना पड़ेगा। ठीक है, MI BI Roundtools का स्पीकर होना पड़ेगा, तो फिर हम दोनों स्पीकर को रख के बजा सकते हैं। ठीक है, और गैस ये वाटरप्रूफ है, वाटरप्रूफ स्पीकर है। और ये 24 आवर्स सप्लाई देगा। यहाँ पे 2000 mAh का बैटरी लगा हुआ है। 2000 mAh अच्छा है, बढ़िया तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन और कम भी नहीं बोलूँगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए 1 ईयर का वारंटी दिया हुआ है, शायद आपको दिख रहा होगा, 1 ईयर का वारंटी दिया हुआ है। और ये फुल्ली मेड इन इंडिया स्पीकर है, MI BI Roundtools का। तो फिर ये रहा इसका कुछ ऊपर का व्यू। आप इससे अनबॉक्सिंग करके देखते हैं गैस। ओह नो, अंदर से भी ये बढ़िया है। यहाँ पे लगता है कुछ यूजर मैनुअल वगैरह कुछ होगा, इनका तो हमें जरूरत नहीं होगा। जब हम अटक जाएंगे ना तो हम इनको देखेंगे, अभी इनका कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, और अब निकलता है हमारा स्पीकर, देख सकते हो ये है हमारा स्पीकर। अंदर से कुछ इस तरीके से है। ठीक है, बस ये देखो, यहाँ पे MI BI का ब्रांड लगा हुआ है। और ये कुछ इस तरह का इनमें टाच। और इनके अंदर ही है हमारा स्पीकर। सर आपको देखेगा। तो गैस यहाँ पे देखिए आप 4 बटन दिया हुआ है, 4 पीछे ही देखिए यहाँ पे MI BI का ब्रांड लिखा हुआ है। और यहाँ पे 4 बटन है, एक तो पावर ऑफ ऑन का लगता है, और एक है यहाँ पे वो लाइट लगा हुआ है। और यहाँ पे पोस्ट करने का लगता है स्विच है, ये देखिए अब पोस्ट करने का ये स्विच है। और ये है वॉल्यूम डाउन का, और ये है वॉल्यूम अप का। ये वॉल्यूम डाउन और ये रहा वॉल्यूम अप का। ठीक है, तो फिर इनको ऑन करके देखते हैं क्या बोलता है ये। Power on. पावर ऑन, Cruise mode. ओके क्रूज। ओह अच्छा, इनके मतलब अच्छा सॉरी। देखिए गाइस, यहाँ से हम इनको खोल भी सकते हैं। यहाँ ये देखिए यहाँ पे 2 जगह लगा हुआ है। यहाँ से आप एकदम डायरेक्ट डिवाइस के साथ वो ऑक्स केबल लगा के कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे चार्ज देने का लिए है, और नहीं तो ये ब्लूटूथ से भी चलेगा। ठीक है, हम इनको ब्लूटूथ से ही चलाएंगे क्योंकि ये ब्लूटूथ स्पीकर हमने ऑर्डर किया है। तो फिर गाइस देखिए अभी हम इनको चालू करते हैं और ये प्लास्टिक वगैरह को खेलते हैं यहाँ पे।
तो फिर गैस इनको हम कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ये देखिए लाइट ब्लिंक हो रहा है यहाँ पे। और गैस इस वीडियो में अच्छा रिस्पॉन्स आया तो हम हमारे होममेड स्पीकर के साथ इनका कॉम्पिटिशन करेंगे, ठीक है। तो फिर आप हमको सपोर्ट कीजिए और हम भी काम करेंगे, ठीक है। तो फिर इनको गाना बजा के देखते हैं, ठीक है। लेट्स स्टार्ट। अभी देखिए hand, ये गैस कनेक्ट हो गया है। और इनको डिस्कनेक्ट करने के बाद क्या बोलते हैं वो भी एक बार देख लेते हैं। disconnected, डिस्कनेक्ट। तो फिर अच्छा है, तो हम इनको अभी कनेक्ट ही रखते हैं और एक गाना बजा के देख लेते हैं। गैस हमें एक कॉपीराइट फ्री सॉन्ग मिला है, वो भी देसी सॉन्ग, लेकिन बहुत पुराना है, लेकिन फिर भी हम इनको चला के देखते हैं। देसी सॉन्ग है लेकिन कॉपीराइट फ्री। यहाँ पे गैस आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, शायद आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है गैस आपको। तो फिर गैस इनको ही हम चला के देख लेते हैं कि कैसा बजता है। तो गैस हम एक बार डीजे भी चला के देख लेते हैं कि डीजे कैसा बजता है, ठीक है। डीजे देखता हूँ कि कॉपीराइट फ्री है या फिर नहीं, तो फिर हम एक बार डीजे भी चला के देख लेते हैं। और गैस मैंने एक चीज़ अभी देखा है कि यहाँ पे देखिए कि माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। आप किसी के साथ कॉल करते हुए यहाँ पे ऐसे भी बात कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे भी बात कर सकते हैं। तो फिर ये कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। आवाज़ एकदम क्लियर जाएगा आपका, ठीक है। ठीक है, डीजे एक बार दे लेते हैं। डीजे कैसा मतलब आपको मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि जैसा कि JBL स्पीकर में बॉलीवुड जो JBL स्पीकर है ना, उनके सामने जैसा रुकने से जो दिल में जो एक बैस जैसा लगता है, इनका भी वही सेम एकदम ऐसा गजब का चीज़ है यार, गजब का एकदम। आपको क्या बताऊँ, एकदम पूरे नाट गजब का चीज़ है ये, बहुत ही अच्छा लगा मुझे।
एकदम से। डीजे में आपको कुछ बताने की जरूरत भी नहीं है कि आप इनको खरीदोगे तो आप खरीद सकते हो। मैं इनको सजेस्ट करूंगा, ये पैसा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा, ये आपका पूरा फायदा होगा, ठीक है। और इनका दाम भी ज़्यादा कुछ नहीं था, ये बहुत ही सस्ता था। ये आपको 1000 रुपये के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको 1000 रुपये के मिल जाएगा, अंदर मिल जाएगा आपको। ये बहुत ही अच्छा स्पीकर है, बहुत ही अच्छा फील आता है इनको हाथ में लेने के बाद, ठीक है। और इनके वेट भी ज़्यादा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप इनको कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं, या फिर आप क्या बात हो आपको पानी में आपको जाना है तो पानी में भी इनको ले जा सकते हैं। पूरा फुल्ली वाटरप्रूफ यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो फिर वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए अभी इनको ख़त्म करेंगे। लेकिन मैं उनके पहले बोल देता हूँ कि आप इनको लेना चाहिए तो ले सकते हैं। इनको बहुत ही गजब का स्पीकर है। और गैस पे जाते जाते हाँ, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी बटन को भी दबा दीजिए, क्योंकि आपको मैंने अगले वीडियो में हमने बोला था कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे तो आपके लिए भी एक ज़बरदस्त ऑफर है। वो वीडियो हम नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है इनका, आप जाके देख सकते हैं। तो फिर आज के लिए इतना ही, बाय।